मैंने आलू, टमाटर, बैंगन को माइक्रोवेव में 180 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया है 15 मिनट के लिए। उसके बाद मैंने इसमें तीनों का छिलका मैश कर लिया है अच्छे से, और इसको मैश करके इसमें सारे मसाले डालने हैं। जैसे इसमें नमक डालना है एक चम्मच या स्वाद अनुसार। उसके बाद हरा धनिया, इसके बाद थोड़ा सा मिर्च डालें, या फिर आप जितना आपको पसंद है आप उतना भी डाल सकते हैं। उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के लिए, थोड़ा कलर के लिए। और उसके बाद हमें एक नींबू लेना है। उसके बाद थोड़ा टेस्ट, एक बारीक कटा हुआ प्याज, आधा टुकड़ा बारीक कटा हुआ अदरक, 1 चम्मच सरसों का तेल, चलिए अब लिट्टी की फिलिंग तैयार करते हैं। इसके लिए हम 3 मिर्ची लेंगे, आधा टुकड़ा अदरक का, जो मिक्सचर है इसके अंदर फिल करेंगे।
देखिए